الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وقال تعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رؤوا ذكر الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم دوستو عزیز ساتھیو آج 22 ربیع الثانی ہے یہ جو مہینہ ہے ربیع الثانی کا مہینہ ہے اور آج 22 ربیع الثانی ہے یعنی اس مہینے کو ختم ہونے میں اب صرف 8 دن باقی ہیں تو یہ مہینہ بھی ختم ہو جاتا تو یہ جو مہینہ ہے یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی وفات ہوئی تو اسی کے مناسب سے میں کچھ باتیں عرض کر رہا تھا تو جب آپ پیدا ہوئے ہیں تو 700 آپ جب پیدا ہوئے تو 470 ہجری میں پیدا ہوئے آپ اور آپ کی جو وفات ہے وہ 561 ہجری میں آپ کی وفات ہے تو آج ہم نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کو یاد تو رکھا لیکن ان کے ارشادات کیا ہیں ان کی تعلیمات کیا ہیں وہ اپنی زندگی کو کس طرح گزار کر گئے اور انہوں نے اپنی زندگی کو کیسے گزارا تو ہمیں وہ سب یاد ہونا بہت ضروری ہے خالی غوث پاک کا مہینہ آیا اور ہم نے دعوتیں کر لی اور لوگوں کو کھلا دیا کھا لیا بات ختم ان کے ارشادات کیا ہیں ان کی تعلیمات کیا ہیں ان کے زندگی گزارنے کا طریقہ کیا تھا ان کی کتابوں میں کیا لکھا ہے انہوں نے اپنی کتابوں میں کیا لکھا ہے وہ سب بھی معلوم ہونا بہت ضروری ہے ورنہ آج کل نہ ہم لوگ صرف دعوت تک محدود ہیں غوث پاک کو اگر کوئی پہچانتے تو صرف دعوت کے ذریعے سے پہچانتے چلو بھائی 11ویں کا مہینہ آ گیا چلو بھائی اب دعوتیں ہوں گی دعوتیں کھا لیں گے بس ختم دعوتوں سے بھی آگے بڑھ کر بہت کچھ ہے ان کی تعلیمات کیا تھی تو جب آپ کی وفات کا وقت ہوا تو آپ کی 4 بیویاں تھیں اور آپ کے 49 بچے تھے کتنے 49 49 بچے تھے آپ کے جس میں سے 27 بیٹے اور 22 بیٹیاں تھیں اور ان کے 22 کے جو 27 بیٹے تھے سارے بیٹے عالم اور حافظ تھے اور ساری بیٹیاں جو تھیں 22 کے 22 بیٹے ساری حافظہ تھیں اور آج کل ہمارے اگر 2-3 بچے ہیں وہ بھی ان پڑھ نہیں اگر 2-3 بچے بھی ہیں وہ بھی ان پڑھ ہی ہے ان کو بھی نہیں معلوم زندگی کیسا گزارنا ہے تو ان کے جتنے بچے تھے سارے عالم اور حافظ تھے 27 کے 27 بیٹے تو جب ان کی وفات ہوئی نا شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی وفات ہوئی تو انہوں نے اپنے بڑے بیٹے کو بلایا جن کا نام شیخ عبد الوہاب تھا تو جب بیٹے آئے اور ان کے پاس بیٹھے تو بیٹے نے کہا کہ اللہ تو ہمارے والد صاحب کی مغفرت فرما تو انہوں نے کہا بیٹے کو خاموش کیا تو بیٹے نے کہا کہ میں نے کوئی بری بات تو نہیں بولی میں نے یہ بولا ہے کہ آپ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مغفرت فرمائے میں نے تو کچھ نہیں بولا ایسا انہوں نے کہا کہ نہیں یہ الفاظ نہیں بلکہ مجھے یہ الفاظ بولیں کہ میرے مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اپنا دیدار کرائے کیوں انہوں نے کہا کہ 20 سال سے اللہ تبارک و تعالیٰ روزانہ مجھے خواب میں جو جنت کے اندر میرا گھر ہے وہ مجھے میرا گھر دکھاتے ہیں اس لیے میرے لیے دعا یہ کریں کہ میرے مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے جلد سے جلد اپنا دیدار کرائے تو انہوں نے اپنے بیٹے کو بہت ساری نصیحتیں کی اس میں سے ایک نصیحت یہ تھی کہ میرے جانے کے بعد صرف اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنا اللہ سے مانگنا آج کل ہم لوگ ہر جگہ سے مانگ رہے لیکن اللہ سے نہیں مانگ رہے بابا سے مانگ رہے پیر سے مانگ رہے اور بہت ساری جگہ جا کر مانگ رہے لیکن مسجدیں ماننے کو تیار نہیں ہیں میں تو کہتا ہوں غوث پاک کے ماننے والوں ان کے آخری باتوں پر عمل کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے تو جو ان کا آخری وقت تھا تو انہوں نے بہت ساری نصیحتیں کی اس میں سے انہوں نے خاص کر کے 4 نصیحتیں کی اپنے بیٹے سے کہا کہ میری یہ 4 باتیں 4 نصیحتیں ایسی ہیں کہ ان کو اپنے دل سے لگا لو اپنے سینے سے لگا لو اور اپنے ذہن میں ان باتوں کو بٹھا لو 4 نصیحتیں اس میں سے سب سے پہلی نصیحت انہوں نے کی کہ جب کوئی آدمی بیمار ہو جب کوئی آدمی بیمار ہو تو اس کی عیادت کرنے ضرور جانا کیونکہ جو آدمی اگر کسی بیمار کی عیادت کرتا ہے اس کے پاس بیٹھتا ہے تو جب تک اس کے پاس بیٹھا رہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اس پر برستی رہتی ہیں
अल्लाह ताला की रहमतें उस पर बरसती रहती हैं तो कितना। और फरमाया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो आदमी किसी मुसलमान बीमार की इयादत करे, अगर सुबह में इयादत की शाम तक, शाम में इयादत की सुबह तक, तो अगर सुबह में इयादत की तो शाम तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए मगफरत की दुआएं करते रहते हैं। अगर कोई आदमी किसी बीमार, लेकिन हम लोगों का मसला क्या है, हम लोग तो चाहते हैं कोई आदमी बीमार हो जाए और हमें मालूम भी हो जाए कि फ़लाँ आदमी बीमार है तो हम लोग तो खुश हो जाते, अच्छा जो भाई बीमार है। तो हुजूर ने फरमाया अगर कोई आदमी परेशान हाल है, बीमार है, तो उस पर खुश नहीं होना, हो सकता है कि वो परेशानी उस पर से ख़त्म हो जाए, तुम्हारे ऊपर आ जाए, फिर क्या करोगे भाई? हो सकता है वो परेशानी उससे तो ख़त्म हो जाए, फिर तुम्हारे ऊपर आ जाएगी, फिर क्या करोगे? तो किसी की परेशानी में, कोई आदमी परेशानी हो तो उसकी परेशानी में खुश नहीं होना चाहिए, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें, अल्लाह इस बंदे को ये परेशानी आ गई है, मुझे ये परेशानी ना आए। तो इसलिए शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ने सबसे पहली जो उनकी नसीहत थी वो ये थी कि बीमारों की इयादत करना। कोई आदमी आपकी बस्ती में, आपके महल्ले में बीमार हो जाए तो फ़ौरन उसके पास जाएँ, उसकी इयादत करें। इयादत करने का मतलब ये नहीं कि आदमी लाखों करोड़ों रुपये लेके जाए, बल्कि उसके पास जाए और उसको दिलासा दिलाए, उसको बोले ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी इस बीमारी के ज़रिए से तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमाएंगे और आपके गुनाह माफ़ हो रहे हैं। तो इस तरह उसको दिलासा दे, उसको हिम्मत दे, उसकी हौसला अफजाई करे, ताकि वो ये ना समझे कि मैं बीमार होकर बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ। जब उसे ऐसा बताएंगे लोग, उसको दिलासा देंगे, उसकी हौसला अफजाई करेंगे, हिम्मत को बढ़ाएंगे, तो उसे ऐसा नहीं लगेगा मैं भी बहुत ज़्यादा बीमार हूँ। ये पहली नसीहत थी कि हर बीमार की आप इयादत करें। तो उनके बेटे ने कहा कि ठीक है हज़रत अब्बा जान, ठीक है हम ये करेंगे। दूसरी जो उनके बेटे से शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ने नसीहत की, तो दूसरी नसीहत ये थी कि आप नरमी इख्तियार करें। बेटे से कहा कि नरमी इख्तियार करें, नरमी, गुस्से को ख़त्म करें। आजकल हर बात पर हमें गुस्सा आता है, थोड़ी बात को ये गुस्सा, थोड़ी बात गुस्सा, थोड़ी बात गुस्सा, तो गुस्सा जो है ना वो शैतान के असर से आता है। शैतान जिस पर हावी हो जाता है ना, तो उसको हमेशा गुस्सा आता रहता, जब जगह जब गुस्सा आता रहता। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि नरमी इख्तियार करना, नरमी, हमेशा नरम रहना, किसी के साथ सख्ती से पेश नहीं आना। अगर कोई आदमी आपको तकलीफ़ पहुँचाए तो अल्लाह ताला के लिए उसको माफ़ कर दे। ये दूसरी नसीहत। तीसरी नसीहत क्या फरमाई कि आदमी अपने अखलाक को अच्छा बनाए। तीसरी नसीहत फरमाई अपने बेटे को कि तुम अपने अखलाक को अच्छा बनाओ, अपने अखलाक को गिरने ना देना। अगर कोई किसी से, किसी की तरफ से परेशानी पेश आ गई तो सब्र करना, उसको पी जाना, और हर आदमी से अखलाक से पेश आना, हर आदमी से जो है अच्छी तरीके से पेश आना, अखलाक से पेश आना और हुस्न सलूक से पेश आना। यह है तीसरी नसीहत। और चौथी नसीहत जो फरमाई आपने वह फरमाई कि मैंने तमाम आमालों को देखा, उलट पुलट करके तमाम आमालों को देखा और तमाम आमालों में मैंने गौर किया, तो मुझे तमाम आमालों में जो सबसे ज़्यादा बेहतरीन अमल है और अल्लाह तबारक व तआला जिस अमल से हमारे करीब आते हैं, अपने बंदे के करीब आते हैं, तो फरमाया कि वो अमल वो है कि भूखों को खाना खिलाना। अमल भूखों को खाना खिलाना, अपने रिश्तेदारों को नहीं। आजकल तो हमारी दावत हो रही है अपने, सिर्फ बस्ती में कोई गरीब है इसको क्या बुलाने का है, गरीब, ये दावत मेरी है, ऐसा समझ में आता है। ये जो दावत हो रही ना, ये अपनी खुद की दावत है, उनके नाम पर खुद का पेट भर रहे हैं। हालांकि दावत होने का मकसद ही किसी के आदमी की दावत का दिल कर रहा तो वो खुली दावत करे, जिसको चाहना है आए खा के जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता। कोई अल्लाह माशाल्लाह एक आध होता है ऐसा जो इस बात को समझता है। तो उनके नाम पे दावत करने का मतलब ये है कि हर आदमी को खिलाना, आज दुश्मन को भी खाना खिलाया जाएगा। दुश्मन जो है ना, जिससे बोल चाल को एक साल हो गया, एक साल से बात नहीं करा, आज उसको बुलाकर भी खाना खिलाया जाएगा। यह है गौसे पाक से असली मोहब्बत का दावा। तो आपने फरमाया कि मैंने तमाम आमाल को उलट पुलट करके देखा, तमाम आमाल को मैंने देखा, तो मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि अल्लाह तबारक व ताला जो सबसे ज़्यादा खुश होते हैं वो लोगों को खाना खिलाने पर खुश होते हैं, गरीबों को, भूखों को, अपने रिश्तेदारों को नहीं, अपने सगों को नहीं। अपने सगों को तो कोई भी खिला सकता है आदमी। बहादुर और मोहब्बत का दावा तो सच्चा जभी माना जाएगा जब भूखों को खाना खिलाएगा, गरीबों को, बेसहारा लोगों को खाना खिलाएगा। तो आपने फरमाया मैंने तमाम आमलों को पुलट पुलट करके देख लिया है, गौर व फिक्र करके देख लिया है कि सबसे ज़्यादा अल्लाह तबारक व ताला उसके करीब होते हैं जो भूखों को खाना खिलाता है। और ये बुखारी शरीफ की रिवायत है। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला ने हुज़ूर से पूछा कि रसूलल्लाह कि अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक सबसे अफजल इंसान कौन सा है? ऊपर जो इधर का बटन है ना, उसको फिर से ऑन करें, उधर का घट दबाएं उसको, बस आ जाती है।
तो अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुज़ूर से पूछा कि या रसूलल्लाह, इंसानों में सबसे बेहतरीन इंसान, सबसे अफजल इंसान कौन सा है? तो हुज़ूर ने दो इंसानों के बारे में फरमाया। तो हुज़ूर ने फरमाया कि इस दुनिया में सबसे बेहतरीन इंसान और अफजल इंसान अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक वो है जो सलाम करे, सलाम को फैलाए, सलाम को आम करे, हर आदमी को सलाम करे, और दूसरा वो है कि जो मुसलमानों को खाना खिलाए। अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे बेहतरीन और सबसे अफजल अमल आदमी दो हैं, एक जो सलाम करे, सबको सलाम, ऐसा नहीं कि जिससे मतलब है, जिससे थोड़े बहुत पैसे मिलने वाले उसको सलाम करना, जो गरीब है बस्ती का बेकार आदमी उसको सलाम नहीं करना, ऐसा नहीं, जो सबको सलाम करे, सलाम को आम करे, सलाम को फैलाए, ये अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक अफजल इंसान है। और दूसरा वो इंसान जो भूखों को, मुसलमानों को खाना खिलाए। तो ये आदमी यहाँ मुसलमान है, यहाँ रिश्तेदार नहीं है अपने सगे वालों को खाना खिलाना, नहीं बल्कि हर मुसलमान को और हर भूखों को खाना खिलाना। तो फरमाया कि ये दो आदमी अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सबसे अफजल मुसलमान है। और तबरानी शरीफ की रिवायत है, हुजूर ने फरमाया, सहाबा को जमा किया, हुजूर ने फरमाया क्या तुम्हें मैं ऐसे अमल ना बताऊँ कि जिस अमल को करने से अल्लाह तबारक व तआला जन्नत को वाजिब फरमा देते हैं, जन्नत को वाजिब फरमा देते हैं। तो सहाबा ने पूछा कि रसूलल्लाह ज़रूर बताएं। तो हुजूर ने फिर ये इशारा फरमाया कि सलाम करना, हर मुसलमान को सलाम करना और भूखों को खाना खिलाना, चाहे वो भूखा कोई भी हो, मुसलमान हो, गैर मुस्लिम हो, ईसाई हो, यहूदी हो, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी फ़िरके से हो, किसी भी तबके से हो, कोई भी हो। तो हुजूर ने फरमाया कि ये दो आमाल ऐसे हैं कि जो आदमी इन दो आमालों को करता है तो इन दो आमालों के करने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला जन्नत को उस पर वाजिब फरमा देते हैं, जन्नत उस पर वाजिब हो जाती है, सलाम करना और भूखों को खाना खिलाना। तो कितना आसान है। अब अगर कोई आदमी ये चाहे कि मेरे ऊपर जन्नत वाजिब हो जाए, मैं जन्नत में दाखिल हूँ, तो मजबूती से इन आमालों को पकड़ ले, हर आदमी को सलाम करे, हर आदमी को सलाम करे, छोटा हो, बड़ा हो, कैसा भी हो, उसको सलाम करे और भूखों को खाना खिलाए। देखे हमारे बस्ती में कौन ऐसा आदमी है, यतीम है, गरीब है, बेसहारा है, मजबूर है बेचारा, तो उसको खाना खिलाए किसी भी तरह। तो इस अमल से तबरानी शरीफ की रिवायत है, हुज़ूर ने फरमाया कि इन दो अमल से जन्नत आदमी के ऊपर वाजिब हो जाती है। और देखो ये तो हुज़ूर का फरमान है, कुरान करीम में देखें आप, अरायत अल्लज़ी युकद्दिबु बिद्दीन, ये सबको याद है। तो इस आयत का मतलब क्या है, अरायत अल्लज़ी युकद्दिबु बिद्दीन, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं क्या तुमने उन लोगों को नहीं देखा कि जिन लोगों ने क़यामत के दिन के जो आमाल होंगे, क़यामत के दिन की जो जजा है और सज़ा है और जो उसमें अजाबात हैं या अच्छे बुरे जो भी हैं। तो फरमाया कि अल्लाह ताला ने क्या तुमने उन लोगों को नहीं देखा कि जिन लोगों ने क़यामत के दिन का इनकार कर दिया, बस इतना ही। अब आगे आदमी सोचेगा यार वो आदमी कौन है, तो अल्लाह ताला ने खुद फरमाया फ़ज़ालिकल लज़ी यदुल यतीम, कि जिन लोगों ने यतीमों को अपने घर से धक्का मारकर भगा दिया। आज हमारे पास कोई मांगने वाला आ जाता तो उसको भाई अगर नहीं है तो माजत कर ले, भाई मेरे पास इस वक्त नहीं है, आप फिर से आ जाएं। लेकिन मांगने वाले भी ना पेशा हो गया, ना मांगने वालों को धंधा हो गया, किस किस को कब तक मना करना। तो आप देख लेना, अगर किसी का धंधा है तो कोई ज़रूरत नहीं है, अगर कोई आदमी वाकई में मजबूर है, वाकई में बेसहारा है, अगर नहीं है या तो उसकी मदद करें, अगर नहीं है तो उससे माजत कर ले कि मेरे पास इस वक्त नहीं है, अब आप फिर से आना, उस दिन आना जब आना मैं आपकी मदद करूंगा, चाहे दो रुपए से हो तो मदद होनी चाहिए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़ज़ालिकल लज़ी यदुउल यतीम, के जिन लोगों ने यतीमों को धक्के मारकर निकाल दिया, वला यहुज़ु अला ताअमिल मिस्कीन, और जिन लोगों ने मिस्कीनों को, गरीबों को खाना नहीं खिलाया, फ़वैलुन, के इन लोगों के लिए बड़ी बर्बादी है, कि लोग ऐसे हैं कि इन लोगों ने क़यामत के दिन का और क़यामत के दिन जो आमाल हिसाब किताब जो होने वाले हैं, जजा और सज़ा का जो दिन है, उसका ही इनकार कर दिया, ये लोग ऐसे हैं। तो अल्लाह ताला ने खुद फरमाया, तो हम लोगों को चाहिए कि वो लोगों को, भूखों को खाना खिलाएं, लेकिन भूखों को खाना इस महीने में नहीं खिलाना है। भूख जो आदमी को लगती ना, वो सिर्फ़ रबीउल सानी के महीने में नहीं लगती। ऐसा हुआ कभी भाई मैं साल के 12 महीना है ना, सिर्फ मेरे को एक महीना भूख लगती है? ऐसा तो कभी भी नहीं। आदमी को हर दिन भूख लगती है और दिन में 3 मरतबा भूख लगती है। तो पूरे साल आदमी खाना खिलाए, ये जो बातें हैं ये बातें सिर्फ इस महीने की नहीं है, बल्कि ये पूरे साल की है कि पूरे साल में आदमी खाना खिलाए। तो क़यामत का दिन होगा तो अल्लाह तबारक व तआला गरीबों को बुलाएंगे, जो गरीब आदमी नेक होगा, बदकार नहीं, जो गरीब आदमी नेक होगा उसको बुलाएंगे, अल्लाह ताला फरमाएंगे भाई तो जा, तो जन्नत में जा। और जब वो जन्नत में जाएगा तो अल्लाह ताला उसको बुलाएंगे और फरमाएंगे कि भाई गरीब इधर आ, जिसने तुझको खाना खिलाया दुनिया में, जिसने तुझको पानी पिलाया, जिसने तुझको कपड़े पहनाए, जिसने तुझको रहने के लिए छत दी और रहने के लिए कोई ज़मीन का टुकड़ा दिया, तो जिसने दुनिया में तेरी मदद की है उनको भी अपने साथ लेकर जन्नत में चले जाओ। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम गरीबों की मदद करें। तो वो गरीब आएगा कि जिसने उसको पानी पिलाया, खाना खिलाया, कपड़ा पहनाया, उन सबको पकड़ेगा, चलो भाई जन्नत में, उन सबको लेके जन्नत में चला जाएगा। इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला
एक आदमी को क़यामत के दिन बुलाएंगे और फरमाएंगे कि भाई दुनिया में मैं भूखा था कि तूने मुझे खाना नहीं खिलाया, मैं प्यासा था तूने मुझे पानी नहीं पिलाया, मैं बेसहारा था बेलिबास था तूने मुझे लिबास नहीं पहनाया। तो आदमी अल्लाह से पूछा कि अल्लाह ये कैसी बात है, आपको भी कभी भूख लगती क्या, आपको भी प्यास लगती क्या, आप भी कपड़े पहनते क्या, आप तो कभी कपड़े नहीं पहनते, ना आपको भूख लगती है ना प्यास लगती है, फिर आप ये बात मुझसे क्यों कह रहे हैं कि मैं प्यासा था तूने मुझे पानी नहीं पिलाया, मैं भूखा था तूने मुझे खाना नहीं खिलाया। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मेरा एक बंदा तेरे पास गया था, तूने उसकी मदद नहीं की, उसको खाना नहीं खिलाया पानी नहीं पिलाया, काश के तू उसको खाना खिलाता पानी पिलाता तो उसको हमारे पास पाता, वो मैंने भेजा था तो मेरे नाम पर देता ना, तो मेरे नाम पे देता, मेरे नाम पे लोगों को खाना खिलाता पानी पिलाता कपड़े पहनाता, तो आज दुनिया में उस वक्त मदद करता तो आज उसको मेरे पास यहाँ पर पाता। लिहाजा तूने दुनिया में किसी को खाना नहीं खिलाया पानी नहीं पिलाया, किसी को जो है कपड़े नहीं पहनाए, आज तेरे पास कोई नामा आमाल में कोई जो है ऐसे नेकी नहीं है, काश के तू इन कामों को कर लेता तो आज तेरा नामा आमाल भी भरा होता। इसी तरह शाबुल ईमान की रिवायत है, हुजूर ने फरमाया कि जो आदमी किसी गरीब को जब तक खाना खिलाता रहता है तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें उस पर बरसती रहती हैं। तो हम लोग ये चाहते नहीं कि हमारे ऊपर रहमतें बरसे, काई को बोले तो हम खुद गरीब हैं, हमारे कुछ कोई देता तो बहुत बड़ी बात है, हम किसी को काई को खिलाए। तो जब तक वो खाना खिलाता रहता है, जब तक अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें उस पर बरसती रहती हैं। तो ये वलियों की पहचान है, वलियों की निशानी है। तो जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह थे, तो उनकी ये चौथी वसीयत थी कि भूखों को खाना खिलाया जाए, ये उनकी वसीयत थी कि हर आदमी जो है वो भूखों को खाना खिलाए, भूखा कोई भी हो। और उन्होंने ये नहीं कहा कि रबी उस सानी के महीने में ही खाने खिलाना है, उन्होंने ये भी नहीं कहा, उन्होंने कहा कि पूरे साल में खाना खिलाना। तो ये उनकी चार नसीहतें हैं, चार वसीयतें हैं कि बीमार की इयादत करना, नरमी से पेश आना, और हर आदमी से अखलाक से पेश आना। और उन्होंने पूरे आमाल को खंगाल कर देखा तो फरमाया कि मैं इस नतीजे पर पहुँचा कि अल्लाह तबारक व तआला सबसे ज़्यादा करीब उस आदमी के होते हैं जो भूखों को खाना खिलाता है। तो अब हम ये चाहते हैं कि हमें अल्लाह तबारक व तआला अपने करीब कर लें और हम अल्लाह तबारक व तआला का क़ुरब हासिल कर लें, तो हमें चाहिए कि हम भूखों को खाना खिलाएं। तो वली ये होते हैं जो दूसरों को भी खाना खिलाते हैं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तो सब लोगों को खाना खिलाते थे, गरीबों को, मोहताजों को, बेसहारा को खाना खिलाते थे। यहाँ अगर खाना खिला रहे हैं तो सिर्फ अपने रिश्तेदार, बस मेरे रिश्तेदार, कोई दूसरा नहीं आएगा, बस मेरे रिश्तेदार अपने लोगों को बुला रहे हैं। भाई ये ऐसी दावत की ना गौसे पाक को ज़रूरत है ना अल्लाह ताला को ज़रूरत है। तो वहाँ तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह भी फरमा देंगे भाई तूने जो खाना खिलाया ना, तो तूने गरीबों को बेसहारा को नहीं खिलाया, तो तूने अपने रिश्तेदारों को खिलाया है, तो उसका बदला भी अपने रिश्तेदारों से ही ले ले। तो अगर उनके नाम पर खाना खिलाना है तो गरीबों को खाना खिलाएं, यतीमों को कपड़े पहनाए, और मिस्कीन बेसहारा और यतीम जो बड़ी बच्चियाँ हैं, जवान बच्चियाँ जिनकी शादी नहीं हो रही, उनके नाम पर उनके इशारे सवाब के उनको खाना खिलाएं। तो ये होते हैं बुज़ुर्ग। आजकल किसको वली मानते हैं हम लोग? आजकल वली बनने की पहचान ये है कि जब जिसके लंबे बाल हैं और जिसको नहाए हुए महीने हो गए, जो महीने में नहाता नहीं, छः महीने में नहीं नहाता, नमाज में नीचे में नहीं पढ़ता, घर में नमाज पढ़ता है, पढ़ता कि नहीं पढ़ता अल्लाह को मालूम, लेकिन उसका दावा तो है कि मैं घर में नमाज पढ़ता हूँ। जो मस्जिद को कभी नहीं आता और जो कभी नहाता नहीं, जिसके बाल बहुत बड़े हैं और जिसके नाखून भी इतने बड़े हैं, और अल्लाह रहम करे कि जिसके हालात ऐसे हैं कि बदन से बदबू आ रही है, तो हम लोग क्या बता भाई ये आदमी वली है? कि जिस आदमी के पास शरीयत का इल्म नहीं है वो आदमी कैसे वली हो सकता है? जाहिल आदमी कभी वली हो ही नहीं सकता। वली बनने की सबसे बड़ी पहचान ये है कि उस आदमी के पास शरीयत का इल्म होगा। अगर उसके पास शरीयत का इल्म नहीं होगा तो खुद गुमराह है, दूसरों को भी गुमराह कर देगा। अब हमारे माशरे में ऐसे बहुत सारे लोग पाए जाते हैं जो एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ते, जिनके बदन से बदबू आती है, लंबे लंबे बाल हैं, लंबे नाखून हैं, और उनकी उंगलियाँ जो है ना वो रिंग से, अंगूठियों से पूरी जो है भरी हुई है ऊपर से नीचे तक। तो हम उसको बोलते हैं भाई ये आदमी वली है। और जो आदमी पाँच वक्त की नमाज पढ़ रहा, वली होने के लिए ज़रूरत नहीं आदमी करामात दिखाए, भाई जो है उन्हें 1000 का नोट लिया तो 2000 बना दिए, एक ये करा तो वो कर दिया, और जो है आसमानों में आग लगा दिया, कबूतर उड़ा दिया, और ये कर दिया वो कर दिया, हम उसको सोचते ये वली है। भाई ऐसे तो जादूगर भी कर रहे हैं। यहूद नसारा आप यूट्यूब पर सर्च करके देखें कितने गैर मुस्लिम हैं, यहूदी हैं और ईसाई हैं, क्रिश्चियन हैं, वो लोग जो है तमाम तरह के जादू दिखा रहे हैं। तो ऐसा अगर मानेंगे तो करामात दिखाने वाला वली है, तो ऐसे तो हर यहूदी को वली, हर जादूगर को वली मानना पड़ेगा कि भाई हर जादूगर वली है, ये दीन क्या है, तो गुमराह हो जाएंगे सब। तो हम लोग क्या सोचते हैं भाई जिसके हाथों में बहुत सारी अंगूठियाँ हैं तो उन्हें वली है, और होता भी ऐसे ही है। और बाज़ लोग तो ऐसे हैं अगर मुझसे बैत होने का उन्हें बोलते मुझसे बैत होना है तो फला जो है ऐसे कलर की अंगूठी पहनना है, इतनी अंगूठी पहनना है और इसकी उसकी पहनना है। तो सबसे पहले याद रखें आप, इस्लाम में मुसलमानों के लिए रेशम का कपड़ा,
ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है। हुजूर ने फरमाया, अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस का रावी है, तो हुजूर ने फरमाया कि मुसलमान के लिए रेशम का कपड़ा हराम है, मुसलमान के लिए सोना हराम है, सोना गोल्ड हराम है, और सोने के बर्तन में खाना खाना भी हराम है, चांदी के बर्तन में भी खाना खाना हराम है। सोने चांदी के बर्तन आप सजावट के लिए रख सकते घर में, आप एक घड़ी सोने की बना ले, उसको रख दे भाई सोने की है, ख़त्म बात, फिर उसकी ज़कात भी देना है। तो सोने चांदी के बर्तन सजाने के लिए यूज़ कर सकते आप, लेकिन सोने चांदी के बर्तन में खाना खाना इस्लाम में जायज़ नहीं है, हराम है। क्यों? क्योंकि तुम लोग तो सोने चांदी के बर्तन में खा रहे, लेकिन तुम्हारा बस्ती में गरीब आदमी है, ये सोना चांदी उसको बेचकर उसकी मदद करें ताकि क़यामत के दिन ये नेकी आपको वहाँ पर मिल जाए। तो ऐसे बहुत सारे लोग पाए जाते हैं इस ज़माने के अंदर। मैंने खुद देखा ऐसे लोग, एक औरत बोल रही थी कि मैं, उसका जो बेटा था ना वो नाफरमान हो गया, बात नहीं सुन रहा, तो मुझे बुलाया, मैं उसके घर गई, तो उसने अजीब बात बोली कि मैंने अपने, ये मुसलमान की बात है, ये गैरों की बात नहीं है, उसने कहा औरत ने, मैंने अपने बेटे को चांदी के बर्तन में, चांदी की प्लेट में खाना खिलाकर बड़ा किया है, मुझे नहीं मालूम था इन्हें मेरे साथ ऐसा करेगा। भाई इस्लाम में तो नहीं है ना चांदी, सोने चांदी के बर्तन में खाना खिलाना इस्लाम में है ही नहीं। अब आपने सोने की प्लेट में खिलाया, चांदी की प्लेट में क्या, इसमें अल्लाह ताला क्या करने का है? ये सब चीज़ छोड़ के उसको इस्लाम सिखाते, माँ बाप की अजमत सिखाते, तो उसको मालूम होता। तो इस्लाम के अंदर ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस करावी है, हुजूर ने फरमाया कि इस्लाम के अंदर रेशम का कपड़ा मर्द के लिए हराम है, सोना मर्द के लिए हराम है, और सोने चांदी के बर्तन में खाना खाना भी मुसलमान के लिए, मर्द के लिए हराम है, औरत के लिए भी हराम है खाना खाना, लेकिन मर्द औरत के लिए खाना खाना हराम है, लेकिन रेशम का कपड़ा सोने चांदी पहनना औरत के लिए जायज़ है। चाहे कि औरत कितनी भी अंगूठियाँ पहने, कितना भी सोना पहने, कितना भी चांदी पहने, औरत के लिए हलाल है, औरत के लिए जायज़ है, औरत पहन सकती है जितना चाहे उतना, लेकिन मर्द के लिए इस्लाम में सिर्फ अगर अंगूठी पहनना है तो 4.5 ग्राम की एक अंगूठी पहन सकता है। अब 4.5 ग्राम में आप एक अंगूठी बनाए, 4 अंगूठी बनाए, 100 अंगूठी बनाए, लेकिन 1-2 से ज़्यादा रिंग नहीं बनती, 4.5 ग्राम कितना रहता। और जो अंगूठी के ऊपर जो नग है, जो पत्थर है, वो पत्थर की मकदार नहीं है, वो पत्थर चाहे आप 1 किलो का लगा ले, कोई मसला नहीं है, लेकिन इस्लाम के अंदर सोना आदमी नहीं पहन सकता, हराम ना जाए। जिस तरह खिंजीर का गोश्त खाना हराम है, शराब पीना हराम है, इसी तरह मुसलमान को इस्लाम के अंदर सोना पहनना भी हराम है। अगर चांदी की रिंग पहनेगा मुसलमान तो सिर्फ 4.5 ग्राम। अब 4.5 ग्राम में आप 1 अंगूठी बना लें, 50 अंगूठी बना लें, लेकिन सिर्फ 4.5 ग्राम की सिर्फ 1 अंगूठी बस उतना ही पहनेगा। इसी तरह मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, इब्न अब्बास हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस का रावी हैं, तो वो फरमाते हैं कि एक मर्तबा एक सहाबी हुजूर के पास आए, वो नए नए सहाबी थे, उनको नहीं मालूम था, नए नए ईमान लाए, तो उनके हाथ में सोने की अंगूठी थी, तो वो आए हुजूर से सलाम किया। अब हुजूर ने जैसे उनकी तरफ हाथ बढ़ाया ना, तो फौरन हुजूर ने हाथ को खींच लिया, और हुजूर ने हाथ भी खींच लिया और चेहरा फेर लिया। फरमाया, या रसूलल्लाह मुझसे ऐसी क्या गलती हो गई। तो हुजूर ने ये जुमले आप अपने जहन में बिठाएं, तो हुजूर ने फरमाया कि जो तेरे हाथ में है ना, ये अंगूठी नहीं है बल्कि ये आग का अंगारा है। और हुजूर ने फरमाया कि जब आदमी का ये दिल करता है कि वो आग का अंगारा अपने हाथ में ले ले, तो वो सोने की अंगूठी पहन लेता है। तो उसने कहा कि रसूलल्लाह मुझे नहीं मालूम था, मैं तो नया मुसलमान हुआ। तो उसने अपनी अंगूठी निकाली और फेंक दी। जब उसने फेंक दी तो हुजूर ने जब सलाम किया, मुसाफा किया, उसके बाद वो आदमी जाने लगा, वो सहाबी जाने लगे, तो अब्दुल्ला बिन अब्बास से अल्लाह तआला ने फरमाया कि आपने जो अंगूठी फेंक दी, आप जा रहे हैं ना, आप अंगूठी को लेके चले जाएँ, अपनी बीवी को दे दें, भाई औरत के लिए तो हलाल है ना। तो उन्होंने फरमाया कि जिस अंगूठी को हुजूर ने फेंक दिया है, मैं उसको कैसे उठा सकता हूँ। तो उन्होंने वही अंगूठी को छोड़ दिया और चले गए। बाद में उस अंगूठी को जो है बैतुलमाल में जमा कर दिया गया। यानी हुजूर ने मुसाफा नहीं किया, हुजूर ने सलाम नहीं किया, हुजूर ने, ये कोई हमारी अपनी बनाई हुई बातें नहीं है, ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है। और इसी तरह निसाई शरीफ की रिवायत है, अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस करावी हैं, फरमाया कि एक आदमी हुजूर से मुलाकात के लिए आए, नजरान से एक आदमी या गुलाम हुजूर से मुलाकात के लिए आए, जैसे हुजूर से मुलाकात के लिए आए तो हुजूर ने उनके हाथों में देख लिया कि सोने की अंगूठी थी। तो हुजूर ने फरमाया मैं तुझसे कैसे मुलाकात करूँ, मैं तुझसे कैसे मुसाफा करूँ, हालांकि तूने आग का अंगारा अपने हाथ में लिया हुआ है। वो देखा तो समझ में नहीं आया, तो हुजूर मेरे हाथ में तो आग का अंगारा नहीं है। तो हुजूर ने उंगली की तरफ और अंगूठी की तरफ इशारा करके फरमाया कि यह आग का अंगारा है कि जो तुमने सोने की अंगूठी पहनी हुई है। आजकल तो रस्म होती ना, रस्म जब होती है तो सोने की अंगूठी पेश करते हैं। तो जिस रस्म की इब्तिदा और जिस शादी की शुरुआत उस चीज़ से हुई है जो इस्लाम में हराम है, तो उस शादी में अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें कैसे उतर सकती है।
ये शादी की शुरुआत जो है रसम से शुरुआत होती है ना भाई, रसम से शुरुआत होती है, तो रसम ही अल्लाह तबारक व तआला को नाराज़ करने के बाद शुरू हुई है। नहीं, जब रसम ही मैं अल्लाह तबारक व तआला को नाराज़ कर दिया तो शादी के 6 महीने के बाद क्यों तलाक नहीं होगी। तो शादी पर भी रसम पर भी इस्लाम में मुसलमानों के लिए, मर्द के लिए, औरत के लिए नहीं, औरत चाहे कितना पहने, मर्द के लिए सोना हराम है, चाहे शादी हो चाहे कुछ भी हो। बहुत सारे बच्चे मैंने ऐसे देखे कि बच्चा है उसके पाँव में जो है वो चांदी की जो कड़ा पहना हुआ है, चांदी के पाजा पहना हुआ है, हाथों में भी चांदी के कड़े पहने हुए हैं। छोटा बच्चा पूछे तो क्या इनकी नानी और दादी मन्नत मांगी थी जब हमारा बेटा पैदा होगा तो उसको चांदी के वो पहनाएंगे? नहीं पहना सकते आप। ये इस्लाम है, इन्नद दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, ये अल्लाह तबारक व तआला का कायम करदा दीन है। ये किसी इंसान का, ये हुजूर का भी दीन नहीं है, ये हुजूर ने, अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर के ज़रिए से हम तक इस दीन को पहुंचाया है। ये किसी इंसान का इस्लाम नहीं है, ये अल्लाह तबारक व तआला का कायम करदा और पसंदीदा दीन है। वो सम्माकुमुल मुस्लिमीन, हमने तुम्हारा नाम जो है मुसलमान रखा है। अल्लाह ताला खुद फरमाए इन्नद दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, ये जो दीन है इस्लाम है ये अल्लाह तबारक व तआला का कायम करदा है, किसी इंसान का नहीं है। तो हुजूर ने अब ये जो बातें इरशाद फरमाई हैं, हुजूर ने भी अपनी तरफ से नहीं, वमा यंतिकुअनिल हवा, जब नबी कोई अल्फाज बोलते हैं तो उस नबी की ज़बान पर अल्लाह तबारक व तआला के जुमले होते हैं, नबी ने अपनी तरफ से नहीं कहा। तो शादी में भी लड़का है चाहे कोई भी हो, सोने की अंगूठी कुछ भी चीज़ नहीं पहन सकते। बच्चा छोटा हुआ तो चांदी की पाजेब वगैरह, पाजेब जो होती हैं चांदी के कड़े होते हैं, वो भी नहीं पहन सकते। इसी तरह मुसनद अहमद की रवायत है, एक आदमी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो यूँ बैठा हुआ था, तो उसके हाथ में कड़ा था, कड़ा। अब वो जो कड़ा सोने का लगाओ, आप चांदी का लगाओ, पीतल का लगाओ, लोहे का लगाओ, कोई भी लगाओ, उसके हाथ में कड़ा था। तो हुजूर ने उसकी तरफ इशारा करके फरमाया, इशारा करा कहा कि अफसोस हो तुझ पर, तुझ पर अफसोस हो, ये तूने क्या किया? तूने कहा हुजूर मैंने ऐसा क्या कर दिया, मैंने तो कुछ भी नहीं। तो हुजूर ने फरमाया कि तेरे हाथ में कड़ा है, ये किस लिए है? तो उसने फरमाया, उसने कहा कि हुजूर एक आदमी ने जो है ना मुझे दम करके दिया है। अब भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं वो कड़ा पहनते हैं, दम करके दिया है। ओ भाई, किसने भी दम करके दिया हो, जिस आदमी ने दम करके दिया है उसने ज़िंदगी में कभी मुस्लिम शरीफ को खोल के भी नहीं देखा, मुसनद अहमद को कभी खोल के भी नहीं देखा। तो ये मुसनद अहमद की रिवायत है। तो हुजूर ने फरमाया कि अफसोस हो तुझ पर। तो उसने कहा कि रसूलल्लाह, इसमें तो फलां आदमी ने दम करके दिया है और मैं बीमार हूँ, मैं उस बीमारी की वजह से इसको पहना है। तो हुजूर ने फरमाया कि इससे तेरी बीमारी बढ़ तो सकती है लेकिन इससे तेरी बीमारी कम नहीं हो सकती। ये हुजूर के जुमले हैं, मेरे जुमले नहीं, हुजूर ने फरमाया, मुसनद अहमद की रवायत है कि इससे तेरी बीमारी बढ़ तो सकती है लेकिन इस कड़े से तेरी बीमारी कमी नहीं हो सकती। और आगे जुमले सुनो आप, हुजूर ने फरमाया अगर तू इस कड़े के साथ मर गया, तेरे हाथ में ये कड़ा है और इस कड़े के साथ मर गया तो खुदा की कसम, ये हुजूर के जुमले हैं, हुजूर ने फरमाया खुदा की कसम तू कभी भी कामयाब वाले लोगों में से नहीं हो सकता। कामयाब लोग कौन है? जो जन्नत में जाएंगे। तो हुजूर ने फरमाया अगर तू इस कड़े के साथ मर गया, आदमी है इस कड़े के साथ मर गया, तो खुदा की कसम, मुसनद अहमद की रवायत है कि तू कभी भी कामयाब वाले लोगों में से हो ही नहीं सकता। कितनी अजीब बात है, आज हमारे माशरे में ऐसे बहुत सारे लोग हैं कड़ा पहना हुआ है। कई बोले तो हमारी नानी दादी की मन्नत थी कड़ा पहनना, बोल के उतारना नहीं कभी, नहीं तो नौजवान तो पहन के रखते, उसको बोले तो नहीं उतारता ना, गुस्सा हो जाता, कहीं को वो गर्लफ्रेंड की निशानी है, कहते ये गर्लफ्रेंड की निशानी है, अल्लाह बचाए ऐसे माशरे में। तो इसी तरह अब अंगूठी में नग भी लगाते, पत्थर लगाते, तो पत्थर की कोई मकदार नहीं है, पत्थर चाहे आदमी जितना भी लगाए, बस अंगूठी की जो चांदी है, आदमी चांदी की अंगूठी 4.5 ग्राम की पहन सकता है, बस उससे ज़्यादा नहीं पहन सकता। अब वो 4.5 ग्राम में आप एक बना ले, दो बना ले, 6 बना ले, आप कुछ भी बना ले। इसी तरह लोहा, पीतल, तांबा, सोना, ये मर्द मुसलमान इस्तेमाल नहीं कर सकता। लोहे की अंगूठी नहीं पहन सकते आप, तांबे की अंगूठी नहीं पहन सकते, पीतल की नहीं पहन सकते, सोने की नहीं पहन सकते आप। अभी सोचता आदमी सोने की नहीं पहन सकते, तांबे की पहन लूँ। इसी तरह छल्ला भी नहीं पहन सकता, छल्ले वगैरह छोटे, और जो एक काला कलर का छल्ला होता है, बहुत सारे छल्ले होते हैं, फ्रेंचशिप डेप के नाम पर भी बहुत सारे लोग पहनते हैं भाई, हमारे को तो इंग्लिश नहीं आती भाई, तो उसके नाम पर भी बहुत सारे पहनते हैं, मेरे फ्रेंड ने दिया है ये उसकी निशानी है। तो कुछ भी नहीं पहन सकते आप, सिर्फ देखो इस्लाम जो है ना, अब आदमी ये सोचता है कि इस्लाम में इतनी पाबंदियाँ क्यों है, ये भी नहीं पहनना, वो भी नहीं पहनना, ये इसलिए है कि भाई ये सब चीज़ें ना, ये जेवर है, जेवर, और जेवर जो है ना वो औरत के लिए है, मर्द के लिए नहीं है। मर्द के हाथ में तलवार होनी चाहिए, मर्द आदमी बहादुर होना चाहिए। अगर इन चीज़ों को आदमी पहनेगा, सोना पहनेगा, चांदी पहनेगा और गले में लटकाएगा, यहाँ लटकाएगा, तो उसके अंदर से जो मर्दानगी की ताकत कुव्वत है ना वो ख़त्म हो जाएगी। चंद दिन के बाद वो भी सोचेगा मैं भी औरत हूँ। अब आज क्या हो रहा है, आजकल ना जब शादी हो रही ना,
पहले ये सुनाई में आया था, उसकी शादी हुई, उन्हें अपने जोरू को मार रहा। अब ऐसा नहीं होता। अब क्या होता, शादी हो गई, जोरू अपने आदमी को मार रही, होता नहीं होता। उन्हें खामोश बैठता कोने में जाकर जोरू उसको मारती, कहीं को उन्हें सारी ज़िंदगी ऐसे छिछोरे काम करा ना, वो छिछोरे काम करने की वजह से उसके जो मर्दानगी की कुव्वत है, ताकत है, वो ख़त्म हो जाएगी, ख़त्म हो गई वो। अब जब वो ख़त्म हो गई तो क्या करता, वो ना औरतों से भी मार खाता, उन्हें सबसे मार खाता। तो ये औरतों के लिए है, और जेवर सब औरतों के लिए है, मर्द के लिए नहीं है। इसलिए इस्लाम में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्द के लिए सोना, तांबा, पीतल, लोहा, इन सब चीज़ों को, रबर वबर जो भी कुछ है, छल्ले पल्ले जो भी कुछ है, ये मर्द के लिए बिल्कुल जायज़ नहीं है, सब हराम है, नाजायज़ है। जिस तरह खिंजीर का गोश्त खाना हराम है, इसी तरह ये भी जो है खाना हराम है। अब आदमी ये सवाल करता है, भाई हुजूर ने पहनी ना अंगूठी, हम काहे को नहीं पहनना, ये सुन्नत है। कुछ लोग बोलते भाई रिंग पहनना सुन्नत है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रिंग पहनी है ना, जो अंगूठी पहनी है, पहली बात तो वो सुलह हुदैबिया के बाद पहनी है। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने को आ गए, मदीने में आने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आखिर ज़माने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस रिंग को उतार के फेंक दिया। और हुजूर ने क्यों पहना, भाई हुजूर ने पहना क्यों, हुजूर ने इसलिए पहना कि उस ज़माने में भाई पहन तो थे नहीं ना, तो उस ज़माने में अगर किसी को लेटर पेड भिजाते थे तो मोहर मारते थे। अब तो कहीं भी मोहर लगा देते हैं, चलो भाई उस ज़माने में वो मोहर का कोई एतबार नहीं था। तो उस ज़माने का रिवाज ये था कि लोग अपनी अंगूठी में अपनी मोहर लगाते थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो जो अंगूठी थी वो मोहर के लिए थी। अब अगर किसी को मोहर की ज़रूरत है तो सुन्नत है, अब अगर किसी को मोहर की ज़रूरत ही नहीं है तो मालूम ही हुआ तो फैशन के लिए, फैशन के लिए आप नहीं कर सकते आप। तो हुजूर ने मोहर के लिए, और हुजूर ने भी चंद साल 5-6 साल तक पहनी है, वो भी मोहर लगाने के लिए बस। और वो भी देखो किसी के पास अंगूठी है तो भी नहीं देते कोई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे ना, अब उस अंगूठी पर लिखा हुआ क्या था, उस अंगूठी पर लिखा हुआ था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। क्या लिखा हुआ था, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उस अंगूठी पर लिखा हुआ था। आजकल ना हम लोग ऐसे अंगूठी पहनते हैं, यूँ पहनते नहीं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में, अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, अबू दाऊद की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी इस तरह अंगूठी को नहीं पहनते थे। साहबा फरमाते हैं बुधा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा पहनते थे हमेशा अंगूठी, लेकिन हम लोग जब तक मज़ा नहीं आता जब तक ऐसा नहीं पहनते। दिखाने का है ना, मेरी जो अंगूठी है उसमें ऐसा हीरा लगा हुआ है, वो लाखों रुपए का हीरा है, लाखों रुपए का पत्थर है। कुछ लोग पत्थर लगाते भाई इससे किस्मत बदल जाती, ठीक है किस्मत बदल जाती पत्थर से, तो जो आदमी ये बेच रहा उसकी किस्मत काहे को नहीं बदली, उन्हें तो 20 साल से दुकान है ना। मैं अपनी नज़र से देख रहा हूँ 10 साल से तो एक आदमी की दुकान है, और उसने बड़े पोस्टर पर लगा हुआ आप ये पत्थर लेके जाओ आपकी यूँ बदल जाता, दुकानें हो जाती आपकी, मार्केट में यूँ नाम हो जाता, चंद दिन में करोड़ों रुपए कमा लेता। ओ भाई इन्हें तो जब कमाता पहले इन पत्थरों से तू तो कमा ले, तू कहीं को तरक्की नहीं कर रहा, 20 साल से तेरी फर्टीचर दुकान है, तो तेरी तरक्की नहीं हुई तो इस लेने वाले के आदमी की कैसे तरक्की हो जाएगी। तो हम लोग जो है ना अंधविश्वास में इसमें फंस चुके हैं भाई, उन्हें बोलता भाई ये लिए तो वो हो जाता, होता कुछ भी नहीं। और जो आदमी सोचता है कि मैं फलां पत्थर की अंगूठी पहनूंगा तो मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी, किस्मत बदल जाएगी, तो वो आदमी तो इस्लाम से खारिज है। क्योंकि ज़िंदगी बदलने वाले, किस्मत बदलने वाले सिर्फ अल्लाह हैं। अगर कोई आदमी पहन रहे तो उसको दवा समझ के पहनना, जिस तरह भाई दवा है, दवा क्या सोचता, आदमी सोचता मैं दवाई खा लूँगा अल्लाह शिफा देंगे, तो इसी तरह कोई पहने तो पत्थर इस वजह से पहनना भाई ये भी एक दवा की तरह है, जिस तरह दवा खाने से अल्लाह शिफा देंगे तो ये मैं पहनने से भी अल्लाह तबारक व तआला शिफा देंगे। तो अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा यूँ पहनते थे अंदर करके, बाहर कभी नहीं निकालते थे आप। जब आप मोहर लगाते थे उसको निकालने के बाद यूँ उसमें लेटर को उसमें डुबा के लगा के उस पर रोशनाई लगा के इंक लगा लेके फिर आप मोहर मारते थे यूँ और अंदर रखते थे यूँ। और इसी तरह मुस्लिम शरीफ की रिवायत है हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं कि मैंने हुजूर से पूछा कि रसूलल्लाह अंगूठी कौन से हाथ में पहनूँ, मैं कौन से उंगलियों में पहनूँ, तो हुजूर ने फरमाया कि ये दो उंगलियों में कभी नहीं पहनना। ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला ने खुद पूछा जाकर या रसूलल्लाह कौन से हाथों में, कौन सी उंगलियों में जो है मैं अंगूठी पहनूँ। तो आजकल तो हमारा नौजवान इसमें पहनता दिखाने के वास्ते, तो मालूम यह हुआ कि इन दो में आप नहीं पहन सकते, अंगूठे में तो पहनना ही नहीं है, अंगूठे का तो जिक्र है नहीं, अंगूठे में तो पहनना ही नहीं, अंगूठे छोड़ के इन दो उंगलियों में नहीं पहनना है। अगर अंगूठी पहनना है तो इन दो में बस, दाएँ हाथ की भी बाएँ हाथ की भी, इन दो उंगलियों में, इन दो उंगलियों के अलावा नहीं पहन सकते। आप पहन रहे तो हुजूर के मुखालिफ चल रहे हैं, हुजूर के खिलाफ चल रहे हैं। हुजूर ने हज़रत अली से फरमाया कि इन दो में नहीं पहन सकते आप, दाएँ हाथ बाएँ हाथ दोनों हाथ की इन उंगलियों में आप अंगूठी पहन सकते, ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है। इसी तरह अब ये बात बोले तो बहुत सारे लोग हमारे नाराज़ हो जाते, गले में चैन नहीं पहन सकते आप चांदी की। कितने यहाँ मैं आपको अब खोले तो गले से कितने लोगों के गलों में निकल जाती है वो चैन, तो गले में भी चैन नहीं पहन सकते आप।
इस्लाम में सिर्फ 4.5 ग्राम की चांदी पहन सकते हैं, बस 4.5 ग्राम, उसके अलावा आप गले में नहीं पहन सकते। आप पहन रहे हैं तो आप जो है गुनहगार। ऐसे हुजूर ने फरमाया ऐसा आदमी पर अल्लाह तबारक व तआला की लानत बरसती रहती है, अल्लाह ताला की लानत ऐसे आदमी पर बरसती रहती है। इसी तरह धागा भी नहीं बांध सकते आप। बहुत सारे लोग, अरे फलां तबर्रुक है वहाँ का धागा है, समझ में नहीं आता क्यों भाई। हमें अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करना है, नमाज़ पढ़कर। शिफा देने वाले अल्लाह ताला है, ये धागा शिफा देने वाला नहीं है। धागा कौन पहनता? धागा जो है ना वो गैर मुस्लिमों की मुशाबहत है। क्यों? रक्षाबंधन आती ना, तो रक्षाबंधन पे कौन किसको बांधते हैं सबको मालूम है। तो हम लोग भी अगर धागा बांधेंगे, धागा हमने बांधा है तो ये गैरों की मुशाबहत है। जब गैरों की मुशाबहत इख्तियार करेंगे, मन तशब्बह बिकौमिन फवमिन, जो जिसके तरीके से ज़िंदगी गुजारेगा कल क़यामत की तो उनके साथ उठेगा। अरे ऐसे बहुत सारे लोग हैं उन्हें पाँव में धागा बांधे हुए, हाथों में धागा बांधे हुए, गले में धागा बांधे हुए। अगर किसी मौल साहब ने पढ़ के कुछ तो भी दे दिया है तो ठीक, आप पहन सकते चंद दिन तक। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब खूबसूरत लगने के लिए मैं भी काला धागा, मैं भी खूबसूरत लगूंगा, हाथों में फलां दरगाह का है, फलां बाबा जी सोए, हमारे पीर साहब जी सोए। भाई कोई पीर साहब वीर साहब कुछ भी नहीं, धागे में कुछ भी नहीं होता। धागे से किस्मत उसकी क्यों नहीं बदल रही? उन्हें 50 साल से एक ही दरगाह पर बैठ के हैं, किस्मत उसकी क्यों नहीं बदल रही? उसकी किस्मत बदल जानी थी ना भाई, उसकी किस्मत नहीं बदल रही तो हमारी किस्मत कैसे बदलती धागे से। तो सबसे पहले याद रखे, अगर अंगूठी पहन रहे हैं तो इधर नहीं पहनना, घुमा के पहनना है। अब जिसको ये समझ में आएगा उन्हें पहनता चले, भाई मैं पहन रहा हूँ दिखाने के वास्ते, जब दिखाने चले तो पहनना कहीं को नहीं। तो इसको सुन्नत ना समझे, बहुत से लोग समझते हैं सुन्नत है, सुन्नत नहीं है, बस ये एक वैसे ही है। सुन्नत जब होती, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी ज़िंदगी इसको करते और हुक्म फरमाते भाई करो, जिस तरह आप जुमे से पहले 4 रकात नमाज सुन्नत है, तो हुजूर ने वो 4 रकात नमाज़ें पढ़ी भी हैं और हुक्म भी फरमाया है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद दिन, चंद साल, 5 या 6 साल होते हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिंग पहनी है, उसके बाद हुजूर ने रिंग को उतार दिया है। तो इन सब बातों का मतलब ये है, इन सब बातों का जो मेरे बताने का मकसद ये है कि इस ज़माने में बहुत सारे पीर और बहुत सारे वली ऐसे पैदा हो गए हैं जो ये बोलते हैं कि मेरे से अगर बैत होना है तो फला अंगूठी पहनना है, इतने अंगूठी पहनना है। अगर कोई ऐसा आदमी है, कोई पीर साहब है जिसके हाथों पर भरे हुए हैं 4 उंगलियाँ, 4 अंगूठी, इसमें 4, इसमें 4, इसमें अंगूठे हुए भी, सारी उंगलियाँ अंगूठियों से फुल है, तो ये आदमी शरीयत के ख़िलाफ़ चल रहा है। जो आदमी खुद शरीयत के ख़िलाफ़ चल रहा है उन्हें हमें शरीयत पर कैसे डाल सकता है, उन्हें सिरात मुस्तकीम पर हमें किस तरह चला सकता है? तो इस्लाम के अंदर अब अगर कोई ऐसा आदमी है जिसके हाथों में बहुत सारी रिंग है तो ऐसे आदमी को मौली वली मानने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये हदीस है, हदीस, ये मेरी अपनी बनाई हुई बातें नहीं है, ये मैं अपने घर से बना के लेके आया। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है, मुसनद अहमद की रिवायत है, अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, ये रिवायत हदीस है। हुजूर ने फरमाया कि सिर्फ 4.5 ग्राम की एक अंगूठी पहन सकता है, उसके अलावा नहीं। बाकी बातें तो बहुत सारी हैं, अगले जुमे इंशाल्लाह बताने की कोशिश करूँगा। तो बहुत सारे लोग ऐसे के अगर मेरे से मुरीद होना का है, बाल लंबे रखना है, तो इस्लाम के अंदर कितने बाल रखना है ये भी इंशाल्लाह वक्त हो गया है, आइंदा जुमे बताऊँगा। अब रिंग की बात आ गई, इस्लाम के अंदर सिर्फ 4.5 ग्राम की एक रिंग पहन सकते हैं, ना आप गले में धागा बांध सकते हैं, ना आप गले में चैन पहन सकते हैं। बहुत सारे हमारे नौजवान चांदी की चैन पहनते हैं। मेरे ससुर साहब जी सो है, वो मेरे को रस्म में मिली सो है भाई, रस्म में मिली कैसे भी मिली, नाजायज़ है तो नाजायज़ है, बस आप कुछ भी नहीं, आपको आपको पहनना है तो एक अंगूठी, वो भी 4.5 ग्राम, ना आप गले में कोई धागा पहन सकते हैं, ना गले में जो गले में चांदी की चैन पहन सकते हैं, ना हाथों में, ना पैरों में, कहीं भी चांदी की चैन। हाँ अगर आप औरत हो, अगर किसी ने ये मान लिया भाई मैं तो औरत हूँ तो उन्हें पहनता था, हमारे क्या करने का है। लेकिन मर्द के लिए नहीं, ये जेवर है, जेवर सिर्फ औरतों के लिए है, मर्द के लिए नहीं है। तो अपने आप को जाहिर करके दिखाएं मैं मर्द हूँ, मेरे को किसी चीज़ के पहनने की ज़रूरत नहीं है। खूबसूरत लगने के वास्ते पहनते, तो खूबसूरत लगने के वास्ते तो वैसे निकलना। हुजूर ने फरमाया कि जो आदमी लड़का हो लड़की हो, खूबसूरत लगने के वास्ते और मेकअप करके घर से बाहर निकले, ताकि लड़की इस वास्ते निकले लड़के मुझे देखे, या लड़का इस वास्ते निकले लड़की मुझे देखे और मेरे ऊपर फ्लैट हो जाए, तो ऐसे आदमी पर तो अल्लाह तबारक व तआला की और हुजूर की और फरिश्तों की लानत बरसती रहती है ऐसे आदमी पर। तो अगर कोई आदमी ऐसा है कहता मैं भी वली हूँ और ये पहनना है वो पहनना है, इस तरह से मेरी ज़िंदगी गुजारनी है, तो ऐसे आदमी को वली मानने की ज़रूरत नहीं है। वली की पहचान ये है, अल्लज़ीन आमनु व कानु यत्तकून, जो वली होता है उसका ईमान बड़ा मजबूत होता है और वो हर गुनाह से बचता है। एक आदमी घर में नमाज़ पढ़ रहा, मस्जिद में आके नमाज ही नहीं पढ़ रहा, तो आदमी वली कैसे हो सकता है? वली अल्लाह, हुजूर ने क्या फरमाया, इज़ा रूउ ज़िक्र अल्लाह, वली वो है कि जिसके देखने से अल्लाह तबारक व तआला याद आ जाए। आज हमारा वली कैसा है, लंबे बाल हैं गुंडे के जैसे, और उसके अजीब कपड़े हैं, और हाथों में जो इतनी मोटी मोटी अंगूठियां हैं उसको देखे तो वो फला फिल्म का गुंडा याद आ जाता, वो विलेन है ना, ये SH विलेन है, उसके बड़े बाल हैं और हाथ जो है उसके अंगूठे से फुले, इतना मोटा तगड़ा है। तो
हुजूर ने क्या फरमाया, इदा रू ज़िक्र अल्लाह, कि जिसके देखने से अल्लाह याद आ जाए, जिसके देखने से आदमी नमाज का दिल करे, जिसके देखने से आदमी का कुरान पढ़ने को दिल करे, जिसके देखने से आदमी सोचे कि जिस तरह यह आदमी गुनाहों से पाक व साफ़ है, अल्लाह ये मुझे भी इसी तरह गुनाहों से पाक व साफ़ कर दे, तो फरमाया कि ये आदमी वली है। इदा रू ज़िक्र अल्लाह, अब हमारे को वली देखने से फिल्म का गुंडा याद आ जाता, तो इन्हें कहाँ से वली है भाई, उसके चेहरे पर दाढ़ी नहीं, वो कैसा वली है? जो चेहरे पर अपने दाढ़ी नहीं रह सका वो आदमी वली कैसे हो सकता है? जो आदमी जो है अपने सुन्नत लिबास नहीं पहन सका वो आदमी कैसे वली हो सकता है? अब ऐसे बहुत सारे लोग हैं, वो बोलते हैं कि मुझसे पीर, मुझसे मुरीद होने का है, अगर मेरा मुरीद बनना है, मुझको पीर मानना है, तो फला कलर के कपड़े पहनने का है। भाई हुजूर ने साहबा ने तो नहीं कहा, या साहबा ने किसी ताबीन से कहा हो, अगर मेरे को जो है साहबा मानना है तो जो है लाल कलर के कपड़े पहनने का है। भाई इस्लाम के अंदर वाइट कपड़े पहनना सुन्नत है, वाइट कपड़े और सूती कपड़े। हुजूर ने फरमाया कि जो आदमी सूती पेपर कॉटन के कपड़े पहनता है, वाइट कपड़े पहनता है, तो जब तक उसके बदन पे वो कपड़ा रहता है ना, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी अकल को दिमाग को बढ़ाते हैं। हमारी अकल क्यों ख़त्म हो गई? लाल कुर्ता है और काला पजामा, ये कैसा लिबास है? तो जो आदमी कलर कलर के, अब लोगों ने जो है ना कलर के कपड़े तय कर लिए, किसी ने अंगूठी तय कर ली, किसी ने बाल तय कर लिए, किसी ने टोपी, एक पीली कलर की टोपी पहनना है अगर मेरा मुरीद बनना है। भाई ये हमारी अपनी बनाई हुई बातें हैं। अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम के अंदर फरमाया, अला अन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, कि जिस आदमी का ईमान बड़ा मजबूत है और जो आदमी हर गुनाह से बचता है, ऐसा हर आदमी वली है। बात ख़त्म हो गई। अब आप गुनाहों से बचो, आपका ईमान मजबूत हो, तो आप भी हर आदमी वली है। तो ये वो बातें थी जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह, इसी महीने में आपकी वफ़ात हुई है। देखो उनके नाम पर दावत करना आसान है, दावत खाना भी आसान है। आज आपको पता है रबीउल सानी की कितनी तारीख है? 22 तारीख है। कितनी? 22 तारीख। मैं एक सवाल करना चाहता हूँ, ये 22 दिन हो गए, 22 दिन में अल्लाह ना करे 10 दावत तो हम लोग खाली होंगे, तो ये बताओ कि 10 मरतबा कभी सूरह इखलास पढ़ के भी बख्शे हुजूर? वैसे पाक कोई भी नहीं पढ़ के बख्शे। बस हमें ये तलाश रहती है आज दावत कहाँ होने वाली है, आज फलाने 11वीं की दावत है चलो भाई वहाँ जाके खाएंगे, आज वहाँ दावत है चलो वहाँ जाके खाएंगे, आज वहाँ दावत है चलो वहाँ जाके खाएंगे। बस खाना और अपना पेट भरना ये हमारा मकसद हो गया, ये हमारी ज़िंदगी का मकसद है। तो मैं तो ये दावा करता हूँ, मैं तो ये कहता हूँ, अगर आप मोहब्बत में सच्चे दावेदार हो तो आप ये इरादा करो कि मुझे रोज़ाना 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर गौसे पाक की रूह को इसाले सवाब पहुँचाना है। सूरह इखलास को जो आदमी एक मरतबा पढ़ता है, एक मरतबा जो आदमी सूरह इखलास को पढ़ता है, तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, हुजूर ने फरमाया कि जो आदमी सूरह इखलास को एक मरतबा पढ़ता है तो उसको 10 पारों का सवाब मिलता है। तो 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़े तो उसको 30 पारों का नहीं एक कुरान का सवाब मिल गया। तो नमाज के बाद सच्चे दावेदार आदमी है तो 5 नमाजों के बाद 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने में कुछ 4-5 घंटे नहीं लगते, 1 मिनट में 3 बार सूरह इखलास पढ़ सकते हैं। कुल वल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, 10 सेकंड भी नहीं हुए मैंने पढ़ दिया है। तो 1 मिनट में आदमी 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़े और पढ़कर ये कहे, अल्लाह जो मैंने ये एक कुरान जो पढ़ा है, एक कुरान के मकदार के बराबर जो मैंने पढ़ा है, इसका सवाब गौसे पाक की रूह को पहुँचा, तो पहुँच जाएगा इसका सवाब। तो हम जो है ना अगर सच्चे दावेदार हैं तो हम कभी कभार इसाले सवाब भी, हमारा मकसद सिर्फ दावत खाना, दावत में जाना और दावत में जो है मुर्गे बकरे तोड़ना, ये हमारा मकसद हो गया है। अगर सच में मोहब्बत है गौसे पाक से तो हर नमाज के बाद जिसको सूरह यासीन आती है वो सूरह यासीन पढ़े, एक मरतबा सूरह यासीन पढ़ने का सवाब 10 कुरान के बराबर है, 10 कुरान। और सूरह इखलास को 3 मरतबा पढ़े तो 1 कुरान का सवाब है। तो अगर मोहब्बत है सच में तो जुमे के बाद सूरह इखलास तो सबको याद है ना भाई, जिसको सूरह इखलास याद ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता, सबको याद है। तो सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़े और सिर्फ इतना कहते हैं कि मैंने जो सूरह इखलास पढ़ी है ये 1 कुरान की मकदार है के बराबर है, इसका सवाब या अल्लाह तो गौसे पाक की रूह को पहुँचा, बस बात ख़त्म, पहुँच गया सवाब, विशाल सवाब। तो अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। उमा अलैना इल्लल बलाग।